Dear students, welcome to Mandhan Academy. Now we are going to talk about KCET 2020. This exam is valid only for Karnataka state students. Okay. So let's begin the session and we will discuss something about syllabus, the marking scheme. The something important thing is there are many small tips that can enhance your score and we will discuss in this video. But before we start, we are going to announce the scholarship for all the students, those who are attending our YouTube classes. So stay tuned with us. We will soon announce the scholarship without zero terms and condition. Okay. So when it comes to Karnataka CET now, this is only for Karnataka students. Let me tell you one thing. And for medical, the NEET is compulsory. Every year the policy changes. I don't know why government kuch aisa subtle decision nahi leti. Kabhi NEET hoti hai, kabhi nahi hoti hai. So usually now what is the pattern for medical is NEET, theek hai? For this year it is NEET. I'm not sure ki kal koi update aa jaye. Okay, so let's begin. When it comes to list of the courses for engineering, technology, architecture, BSc, home science, agri, food technology, in sab mein, pharmacy mein even aapko KCET ki help leni hogi. Okay, that's it. तो इन सारे कोर्सेज के लिए अगर आप प्रिपेयर कर रहे हो यू नीड टू अपीयर फॉर केसीटी एंड ओनली कर्नाटका स्टेट स्टूडेंट कैन अपीयर फॉर केसीटी. ठीक है, दिस आर द लिस्ट ऑफ ऑल द कोर्सेज जिनकी हेल्प से आप प्रिपरेशन कर सकते हो. ऑल द लिंक्स आर इन द डिस्क्रिप्शन. सो व्हेन इट कम्स टू सिलेबस नाउ, हमारे पास चार पेपर है, एक बायो, एक मैथ्स, एक फिजिक्स, एक केमिस्ट्री. द वेटेज इज लाइक 60 मार्क्स फॉर ईच सब्जेक्ट. Now let me tell you one thing, the weightage is equal. अब बहुत सारे स्टूडेंट कैसे प्रिपेयर करते हैं, दे जस्ट फोकस ऑन मैथ्स, दे जस्ट फोकस ऑन केमिस्ट्री. ऐसा नहीं होना चाहिए, ठीक है, बिकॉज यू हैव टू फोकस ऑन ईच एंड एवरी सब्जेक्ट. हर सब्जेक्ट आपका अच्छा होना जरूरी है बिकॉज नाउ डेज द कॉम्पिटिशन इज इंक्रीजिंग. ओके, सो इफ यू आर ओनली फोकसिंग ऑन वन और टू सब्जेक्ट, यू आर यू नो आप पीछे रह जाओगे लाइफ में. आपको हर एक सब्जेक्ट पे एक इक्वल बैलेंस बना के रखना होगा. इट्स लाइक अ व्हील, ठीक है. तो दूसरी बात मैं आपको बता दूं, व्हेन इट कम्स टू प्रिपरेशन ऑफ एनी वन सब्जेक्ट, यू माइट फील टफ फिजिक्स एंड सम स्टूडेंट माइट फील कि फिजिक्स इजी है, ठीक है. तो इफ यू फील फिजिक्स एज अ टफ सब्जेक्ट, स्टिल द 50% सिलेबस इज क्वाइट डूएबल. द 50% सिलेबस इज समथिंग यू कैन डू बाय योर ओन, ठीक है. यू डोंट नीड एनीवन, यू कैन टेक हेल्प ऑफ ऑफलाइन कोचिंग. यू कैन आस्क योर टीचर कि वॉट आर द इम्पॉर्टेंट टॉपिक्स सो दैट आई कैन प्रिपेयर एट माई सेल्फ, और आई विल डू दोज ओनली इम्पॉर्टेंट टॉपिक्स विच आर रिपीटेड इन द एग्जामिनेशन ईच एंड एवरी टाइम. बिकॉज इफ यू फॉलो द ट्रेंड यू विल सी दैट इवन इफ द चैप्टर इज टू वास्ट, देर आर सिलेक्टेड कंसेप्ट दैट आर रिपीटेड इन द एग्जाम कंटिन्यूसली. And we just rush for the chapter ki chalo yaar sab pad lete hain. But in the examination, you will see the selected concept are asked. So basically, jahan tak preparation ki baat aati hai, if you are good at subject, go ahead. God bless you. My best wishes are for you. We are with you. Mandhan Academy supports you. But if you are not good at something, try to do at least those area in which you can do something. Because even if the chapter is tough, let's say you would find some chapter as a difficult, बट उस चैप्टर में कुछ ऐसी चीज़ें होती हैं दैट आर ईजी एंड डेफिनेटली यू शुड गो फॉर इट. ओके, सो इवन इफ यू फील दैट यू आर नॉट गुड एट समथिंग, यू जस्ट ट्राई इट, डोंट लीव इट बिकॉज यू हैव एम्पल ऑफ टाइम. यू नो आई थिंक एग्जामिनेशन इज इन द अप्रैल मंथ, स्टिल यू हैव एम्पल ऑफ टाइम, यू कैन डू समथिंग बेटर, जस्ट ट्रस्ट योर सेल्फ. एंड व्हेन इट कम्स टू जेई लेवल और केसीईटी, नो केसीईटी की डिफिकल्टी लेवल इज वेरी लेस as compared to JEE. So you don't need to worry about it. If you prepare well, you worth it. The preparation is worth it. So generally the time slot consider hum karte hain to 10:30 se 11:50. What is the timing? Yes, you're right. 80 minutes ke aaspaas timing mil raha hai. Theek hai, bio ke liye, then maths, theek hai, then again physics, then chemistry. So usually this is the time slot you can प्रैक्टिस मॉक टेस्ट इन दीज टाइम ड्यूरेशन. इन टाइम ड्यूरेशन में आपको प्रिपेयर करना है बिकॉज यू नीड टू प्रिपेयर योर सेल्फ मेंटली दैट एट मॉर्निंग 10:30 आई विल अपीयर द टेस्ट.
At morning 10 a.m. I have to prepare the test. At morning 9, whatever is your slot, either your JEE slot or KCET slot. उससे कैसा होता है? You'll prepare yourself biologically. Like उस टाइम पे आपके माइंड को एक्टिव रहने की आदत रहेगी. That definitely boost your score by 10 to 20%. It depends upon student to students. So definitely, if you are giving mock test, try to consider giving mock test on these timings. So when it comes to KCVT pattern 2020, mode of examination is pen and paper based. It is multiple choice question paper. ठीक है. Number of days for examination are most likely 2 days. ठीक है. Number of subjects are 4. हमने बता दिया है कौन कौन से हैं. सेशंस होंगे 4, वो भी आपको बता दिया है. टाइम फॉर ईच सेशन वी हैव कैलकुलेटेड 80 मिनट्स. द क्वेश्चन अक्रॉस द वेरियस सेक्शन शॉल बी डिस्ट्रीब्यूटेड एज फॉलो. ठीक है. तो व्हाट अबाउट द डिस्ट्रीब्यूशन पैटर्न? सी, यू नीड टू फॉलो वन बुक, दैट इज अरिहंत पब्लिकेशन पास्ट ईयर पेपर. ओके. इफ यू हैव एनी लोकल पब्लिशर एज वेल, इट्स ओके. सो दिस इज जस्ट अ एग्जाम्पल कि पास्ट 16. नाउ दिस इज द 2017 एडिशन, तो 2018 का इसमें ऐड हो जाएगा, 18 और 19 का. सो डेफिनेटली यू शुड कंसिडर बाइंग पास्ट 18 ईयर्स बुक और पास्ट 20 ईयर्स बुक. दैट वुड गिव यू द आइडिया कि हाँ कौन से चैप्टर का कितना वेटेज है. गॉट इट? द नेक्स्ट थिंग इज मार्क्स फॉर द करेक्ट आंसर, दैट इज 1. देर इज नो नेगेटिव मार्किंग विच इज द एडवांटेज फॉर द एग्जाम. डेफिनेटली यू शुड कंसिडर इट एज कि इवन इफ यू ट्राई, इवन इज देर इज अ 50-50 चांस द ऑप्शन टू बी द करेक्ट. लेट्स से यू हैव 4 ऑप्शन. ठीक है. आपको लगता है कि 2 ऑप्शन सही नहीं है, बाकी 2 में से कोई एक है. देर इज हिट एंड ट्रायल मेथड, यू कैन अप्लाई. बट वेन इट कम्स टू जेई एग्जाम देर इज अ नेगेटिव मार्किंग. तो एक चीज तो डेफिनेटली क्लियर है कि नेगेटिव मार्किंग नहीं है. दैट इज अ सिग्नल कि एग्जाम की डिफिकल्टी लेवल बाकी एग्जाम से थोड़ा सा कम है. तो डेफिनेटली यू शुड कंसिडर कि अगर इस तरीके की एग्जाम होती है तो आपको क्रैक करनी ही है. ठीक है. एंड लेट मी टेल यू वन थिंग, द बुक्स विच यू आर रेफरिंग नाउ, मैं बुक्स के बारे में भी आता हूँ. सो दो स्टूडेंट हु आर फ्रॉम सीबीएसई बैकग्राउंड, कुछ तो एनसीईआरटी बैकग्राउंड्स हैं. ठीक है. पहले ये सीबीएसई वाले हैं. दूसरे जो बच्चे हैं अपने सामने वो 12th कर्नाटका बोर्ड वाले हैं. तो दोनों बच्चों के बारे में अपन बात करेंगे. सो टोटल मार्क्स आ रहे हैं 240. ठीक है. ये बायो मिला के बोल रहा हूँ. फॉर इंजीनियरिंग इट इज 180. ठीक है. नाउ व्हेन इट कम्स टू प्रिपरेशन, ना इफ यू आर सीबीएसई स्टूडेंट डोंट नीड टू वरी अबाउट इट. यू शुड रेफर एनसीईआरटी. एंड इफ यू आर फ्रॉम कर्नाटका बोर्ड, बोर्ड बुक्स आर ऑल्सो गुड फॉर द प्रिपरेशन. बट लेट मी टेल यू वन थिंग, जनरली हमारे पास जो एनसीईआरटी और कर्नाटका बोर्ड की बुक्स हैं वो उतनी इफिशियंट नहीं है कि आपको एमसीक्यू लेवल की प्रिपरेशन करा सके. सो व्हाट डू यू नीड? आइदर टेक हेल्प द कोचिंग इफ यू नीड हेल्प. सेकेंड थिंग इज, अगर आपको कोचिंग की हेल्प लेनी है, आपको सेल्फ स्टडी करनी है, यू शुड कंसिडर बाइंग हाई क्वालिटी बुक्स. लाइक दिस इज अरियन, दिस इज वन ऑफ द गुड ब्रांड. सो ये पास्ट 20 ईयर्स की बुक ले लोगे, यू वुड गेट द रफ आइडिया कि विच टाइप ऑफ क्वेश्चन आर आस्ड इन द एग्जामिनेशन, सो दैट यू कैन प्रिपेयर अप टू दैट लेवल. ऑल्सो फॉर प्रैक्टिस यू नीड द एम सी क्यू, बिकॉज एन सी आर टी या कर्नाटका बोर्ड में एम सी क्यू उतने नहीं है. सो इफ यू बाय एनी स्टेट लेवल बुक फॉर कॉम्पिटिटिव एग्जाम, अरियन पब्लिकेशन और एनी अदर पब्लिकेशन इफ यू वॉन्ट, यू शुड कंसिडर बाइंग इट, बिकॉज उससे आपका एम सी क्यू का प्रैक्टिस होते जाएगा. एंड लेट मी टेल यू वन थिंग, कंसेप्ट इज अ कंसेप्ट. देर आर वेरियस कंसेप्ट विच आर आस्ट इन जेई, देर आर वेरियस कंसेप्ट विच आर आस्ट इन बिजसेट, देर आर वेरियस कंसेप्ट विच आर आस्ट इन सी डी एस एग्जामिनेशन. कंसेप्ट इज अ ऑलवेज कंसेप्ट, बट समटाइम्स इट इज आस्ट इन द फॉर्म ऑफ यू नो डिटेल्ड क्वेश्चन विच इज इन द बोर्ड. समटाइम इट इज आस्ड एज अ एम सी क्यू इन द जेई एग्जाम और केसीटी एग्जाम. तो ट्रीट कंसेप्ट एज अ कंसेप्ट. ओके. ट्राई टू ग्रास द कंसेप्ट एंड देन अपियर फॉर द एम सी क्यू एग्जामिनेशन, और जस्ट क्रिएट द एटमोसफियर एट होम एंड प्रिपेयर फॉर इट. यूजली क्या होता है, लेट से यू आर प्रिपेयरिंग फॉर द चैप्टर इंटीग्रेशन. ठीक है. तो इंटीग्रेशन इफ यू प्रिपेयर फॉर सी बी एस ई और लेट से एनसीईआरटी, और यू आर गोइंग टू प्रिपेयर फॉर 12th बोर्ड, दैट इज कर्नाटका बोर्ड. तो अगर आप इन दोनों को कर लेते हो देन सॉल्व एम सी क्यू.
एनी बुक, यू कैन यूज एनी बुक. आई एम नॉट प्रमोटिंग एनी काइंड ऑफ बुक कि आप यही बुक खरीदो. सॉल्व एनी बुक, लाइक अरियन पब्लिकेशन इज वन ऑफ द गुड वन. सो इस तरीके से आप सॉल्विंग करोगे, डेफिनेटली इट इज द करेक्ट पाथ. वॉट इज द करेक्ट पाथ? इंटीग्रेशन, बोर्ड लेवल, दैट्स इट. देन गो फॉर एनी एम सी क्यू बुक एंड सॉल्व द एम सी क्यू बेस्ड ऑन इंटीग्रेशन. सो दिस इज हाउ द कंप्लीट पैकेज ऑफ प्रिपरेशन इज. And what about the weightage of the examination? There is a PDF already provided by Karnataka Board, जो कि आपको इसकी सारी details दे देंगे. And if you study past year paper, until and unless you study past year paper, आपको पता ही नहीं चलेगा कि exam में होता क्या है. So there is a humble request, spend 3-4 days on studying the past year paper trend. जो भी past year paper का trend है, try to analyze it. Try to analyze the what is the difficulty level of board question that we study in the board and what is the difficulty level in KCET. Is it same? You would find that 30% are, you know, very average level question, even the board aspirant can attempt. You would find that 40% are, you know, little bit 10% above than the board level. तो इस तरीके से there is a bifurcation. आपको एक चीज़ का सिर्फ ख्याल में रखना है कि जैसे ही आप बोर्ड की प्रिपरेशन करो, try to solve the MCQ, because both are different. Sometimes you need to apply shortcut, sometimes you need to apply different alternative, sometimes you need to apply hit and trial. तो there are multiple ways to solve the MCQ question. But when it comes to board exam, आपको detailed method लिखनी होती है. तो इस चीज का आप डेफिनेटली ख्याल रखें कि स्टडी द चैप्टर एंड देन गो फॉर एमसीक्यू सॉल्विंग, बिकॉज द एग्जामिनेशन इज एमसीक्यू बेस्ड. एंड ट्राई टू सॉल्व मॉक टेस्ट एज मच एज यू कैन, लाइक वन मॉक टेस्ट एवरी वीक. सो डेफिनेटली इट विल बूस्ट योर कॉन्फिडेंस. इनिशियली इफ यू परफॉर्म पुअर, दैट्स ग्रेट, कॉन्ग्रेचुलेशन, यू वुड बी एबल टू नो योर वीकनेसेस. ठीक है, ऑल द वीकनेस यू हैव. तो उससे डेफिनेटली एक चीज तो क्लियर है, इफ यू डू समथिंग ना, आप मेहनत करोगे ना, यू वुड गेट द रिटर्न. आपको रिटर्न मिलेगा. देर इज ऑलवेज पॉजिटिविटी. इवन इफ यू फेल ना, देर इज अ पॉजिटिविटी. यू वुड बी एबल टू नो वेयर यू फेल्ड, वाई यू हैव फेल्ड एंड वेयर यू कैन इम्प्रूव. सो यू वुड कम बैक विद द मोर पावर. यू वुड कम बैक विद द मोर पावर. सो ट्राई टू अपियर 10-20 डेज बिफोर द एग्जामिनेशन, सो दैट यू वुड बी मेंटली प्रिपेयर how to tackle the examination. Second thing is, speed is also important as the time is limited. So if you prepare the past year paper, I think you can appear 30% paper without any difficulty, क्योंकि questions के repeat होने के भी chance होते हैं. So if you need any kind of a help, let us know in the comment section. We have already launched various courses. If you want online coaching, there is a link in the description. So you can join the online coachings as well, in which we provide video lecture, test series, PDF study material and a lot of things. ठीक है, it is a complete study package. Scholarship के लिए हम जल्दी announcement करेंगे. Stay tuned with us. God bless you all. मिलते हैं next video में. This is AK Mandan, over and out. मेहनत करते रहिए, आगे बढ़ते रहिए. मिलते हैं next video में. Goodbye.